दोस्तों, गैस चूल्हा को अपने घर पर किस तरीके से रिपेयर किया जाते हैं। तो गैस देख सकते हो कितने हमारे गैस चूल्हा कचरे हो गए हैं। और गैस देखते हो हमने किस तरीके से रिपेयर किया जाते हैं गैस चूल्हा को। और देख सकते हो हमने यहाँ पर कुछ सामान मार्केट से खरीद के ला सकते हो। और देखते हैं किस तरीके से हमने इसके अंदर में सेट किया जाते हैं। और गैस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना है, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। तो गैस चलिए देखते रहिए।